दोस्तों सबसे पहले आप ये साउंड इफेक्ट सुनिए, ये वाली सुनिए। जी हाँ दोस्तों, आप भी ऐसे साउंड इफेक्ट बड़ी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियो में यूज कर सकते हैं। मैं आज इस वीडियो में आपको एक ऐसा वेबसाइट के बारे में बताना चाहता हूँ जहाँ से आप फ्री में जो भी चाहे, जैसा भी साउंड इफेक्ट आपने अब चाहे वैसा आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियो में यूज कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री और दोस्तों बिना किसी कॉपीराइट के झंझट के। तो चलिए दोस्तों बताते हैं आपको कि आप कहां से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए चलते हैं मेरे मोबाइल की स्क्रीन पे। तो दोस्तों आपको यहाँ पे मेरे मोबाइल की स्क्रीन दिख रही होगी। दोस्तों सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ये हमने दोस्तों क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे हम सर्च करेंगे माई इंस्टेंट। माई इंस्टेंट करके दोस्तों हम सर्च कर लेंगे। ये दोस्तों पहली वेबसाइट ही खुल गई है, इसको हम ओपन करेंगे। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो लाल लाल और ये गोल गोल बना हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये सभी साउंड इफेक्ट है। नीचे लिखा हुआ है फा करके दोस्तों, जो भी बहुत ट्रेंडिंग में चल रहा है, ये सुनिए। उसके बाद है दोस्तों नीचे फाट की आवाज है। बहुत सारे दोस्तों, आप जैसा चाहे वैसा कर रहे हैं। ये वाव वाला साउंड इफेक्ट है। इधर से आप जो भी चाहे उसको बड़ी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों डाउनलोड कैसे करना है ये आपको मैं बता देता हूँ। इसके लिए दोस्तों आपको जो भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है, जैसे कि दोस्तों हम ये फा वाले पे, और नीचे जो लिखा हुआ है उसका नाम लिखा हुआ है फा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आना है। ये देख सकते हो दोस्तों, नीचे लिखा हुआ है डाउनलोड MP3। इस पे दोस्तों आपको क्लिक करना है और डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। ये दोस्तों हमारा फा वाला साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुका है। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। आपको दोस्तों अपना फाइल मैनेजर ओपन कर लेना है। फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ऊपर ही आ चुका है फा वाला, हमारा जो भी साउंड इफेक्ट था ऊपर आ चुका है। इस पर क्लिक करेंगे। अब ये दोस्तों ओपन विथ मांग रहा है, तो ओपन विथ VN एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। आप जिस भी एप्लीकेशन से दोस्तों अपनी वीडियो को एडिट करते होंगे उस एप्लीकेशन पे आपको क्लिक करना है। सभी एप्लीकेशन का अलग अलग सिस्टम होता है, आप अपने तरीके से देख लेने का। अब दोस्तों इफेक्ट पे नीचे आ रहा है दोस्तों म्यूजिक इफेक्ट, तो दोस्तों हम इफेक्ट पे क्लिक करेंगे क्योंकि ये साउंड इफेक्ट है। हम एक नया फोल्डर बना लेंगे और दोस्तों माई साउंड्स पे क्लिक करेंगे। दोस्तों ये हमारा माई साउंड में चला गया है। अब दोस्तों हम कैसे इसको वीडियो में यूज़ करेंगे ये मैं आपको बताता हूँ। इसको यूज़ करने के लिए दोस्तों आप जिस भी वीडियो को एडिट कर रहे हैं, जैसे कि मेरा पहले से यहाँ पड़ा हुआ है, एक वीडियो को मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको जहाँ पे भी साउंड इफेक्ट को यूज़ करना है वहाँ पे अपने कर्सर को ले जाना है, मतलब वीडियो को उतना आगे बढ़ा लेना है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पे म्यूजिक का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर क्लिक कीजिए और इफेक्ट में क्लिक कीजिए। इफेक्ट में क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं माई साउंड लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है। माई साउंड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे। दोस्तों ये फा वाला है, इसको हम यूज पे क्लिक करेंगे। देख सकते हैं दोस्तों ये आ चुका है। अब दोस्तों हम इसको प्ले करके आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको समझ में आया होगा और इस वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिली होगी और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। तो दोस्तों प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों मेरा नाम है शिवम चौहान और आप देख रहे हैं यूट्यूब वाले भैया।